आज आप लोग कैसे हैं। आज का मौसम बहुत ही बढ़िया होने वाला है क्योंकि रात हमारे यहाँ पे खूब बारिश हुई थी। गाय कुछ किसान बहुत परेशान थे और सूखा पड़ रही थी, लेकिन बारिश की बूंद नहीं थी। लेकिन आज हमारे यहाँ पे काफ़ी बारिश हुई है, आप खुद देख सकते हैं। फसल बहुत अच्छी हो चुकी है।